नमस्कार, मैं रवीश कुमार। चलती ट्रेन में चेतन सिंह नाम का एक सिपाही अपनी बंदूक से 4 लोगों की हत्या कर देता है। रेल मंत्री इस घटना की निंदा में एक ट्वीट तक नहीं करते हैं। आज का वीडियो रिकॉर्ड करते समय तक रेल मंत्री का कोई ट्वीट नहीं मिला, कोई संदेश नहीं कि रेलवे में ऐसी हरकतें बर्दाश्त नहीं की जाएंगी। जबकि इस घटना में रेलवे सुरक्षा बल के सहायक दारोगा टीकाराम मीणा की भी हत्या हुई है। रेल मंत्री की इस चुप्पी को आप चाहे जैसे पढ़ते रहें, लेकिन चुनाव हो या ना हो, अब ऐसी घटनाएं कहीं ना कहीं से आती रहेंगी। इन्हें आप खुद देख लीजिए कि किस किस ने जयपुर मुंबई सुपरफास्ट एक्सप्रेस में 4 लोगों की हत्या, एंटी मुस्लिम नफरती सोच के खिलाफ निंदा की है, आवाज उठाई है।